सो हे गाइस, वेलकम बैक अवर न्यू ब्लॉग। तो आज का ब्लॉग बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार होने वाला है क्योंकि आज हम हो रही है यहाँ बहुत ज़्यादा बारिश। सुबह से निकल से हो रही है, 2 दिन हो गए बारिश होते हुए। सो सब जगहों में खेतों में पानी भर चुका है और हम लोग घूमने जा रहे हैं छाता लेके। और हमने 2 टी-शर्ट पहने हैं बिकॉज बहुत ही ज़्यादा ठंडा भी हो रहा है। ये हैं सचिन और रोशन भाई। सो मैं इनके पीछे पीछे से जा रहा हूँ। तो हम आपको आगे दिखा रहे हैं कि हमारे गाँव में कितना पानी भरा है। तो गाइस आप लोग देख सकते हैं पानी कितना भर चुका है रोड पे। बना तो रहा हूँ, पानी देख के इतना भरा है ये। सब हम लोग जाएंगे यहाँ से हल्दीधार को और आज हम आपको अपने गांव का टूर कराएंगे। क्या हुआ? ये अभी हम भूलिए जा रहे थे। हाँ। फिर मना किया, कह रहा चलो हम पहले गाँव। सो हमारी लड़ाई ऐसे होती रहेगी। जाना कहाँ है करके वैसे ही 12 बज जाएगा, फिर हमारा घर जाने का टाइम हो जाएगा। हम जा रहे हैं मेरे खेत। हाँ, इसके खेत में। इसका खेत देख के आएंगे कितना डूबा है। नाले, थोड़ा नाले की तरफ है तो पूरा पानी भरा है। हाँ, तो वहाँ ज़्यादा मज़ा आएगा ना। सो अब यहाँ से जाएंगे हम हल्दीधार को। तो आप लोग व्यू देख सकते हैं। A few moments later. वह है टाकुली का घर, बट वो सोया है। यह है टाकुली के धान। अश्लील चीजें बोलता हूँ मैं। क्या रोशन और भाई आपको पता नहीं होगा हमारे कुछ खास मित्र हैं। हाँ, ये क्रिकेटर है, ये बहुत अच्छे क्रिकेटर है। और क्या कहते हैं, ये हमको रनिंग हमारी जो प्रैक्टिस है बहुत अच्छे तरीके से सिखाते हैं। मैं एक तरफ से हमारे दोस्त प्लस कोच भी है। वाह, क्या एक्टिंग कर रहे हैं। A few moments later. कितना वेट हो तेरा? 80 होगा। 80 वेट था इनने दौड़ के दिन में 1 बजे गर्मी, जब गर्मी होती है 1 बजे दौड़ते थे बंदे स्वेटर पहन के। मजाक नहीं है। रोज कितना वेट हो गया? 64। बहुत मेहनत करी। आने वाली गर्मी में आई थिंक 50 हो जाएगा ना। हो जाएगा। तो रोशन भाई की ज़्यादा तारीफ हो गई। ओके, इंस्टाग्राम की आईडी भी डाल देंगे। अगर आपको बहुत जल्दी पतला होना है तो एक हफ्ते खाना मत खाइए और 5 टाइम दम कीजिए और 3 टाइम खाइए। तो गाइस बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है। इनकी अलग ही लगी है पीछे से कसम खा के। गाइस अब हम लोग पहुंच चुके हैं सचिन भाई के खेत में। कहाँ पे है रे खेत? वो आगे, मतलब भी आगे जाना पड़ी। वो बाद में रड़ी थे जाएंगे नीचे खेत। खुट रड़ी तो यहाँ पे सचिन लोग ने नई जमीन खरीदी है। कितने की खरीदी है बता दो? इनकम टैक्स का वो नहीं पड़ेगा यार, छापा बता दो। ले ली ऐसी ने, ज़्यादा महंगी भी नहीं है, खाली 40-45 लाख की है, ज़्यादा महंगी नहीं है। नॉर्मल बात है, 40-45 लाख तो सचिन के लिए नहीं। रोशन करोड़ों में खेलते हैं। अरे करोड़ों में खेलते हैं। पैसा ही पैसा होगा। सो गाइस आप लोग देख सकते हैं यह सचिन का खेत। सचिन यहाँ की पान लगाए थे क्या फ्री में? वो घर पे वो नाला है तो उस चक्कर में आ ज़्यादा पाना आ गया। वैसे खेत कितना गहरा है? बहुत गहरा है। कितना होगा? जाके देखो। जा तो एक बार कितना डूबता है, हम भी तो देखे। डूबे तो ये किसी और में है, खेत में थोड़ी ना। समझ रहे हो आप? तो गाइस आप लोग देख सकते हैं कितना पानी भरा है। जस्ट है सचिन। तो वहाँ रोड में भी भर गया पानी। मार दिला दे। सब लोग पानी देख सकते हैं। वैसे यहाँ बहुत कम पानी आता है, बट आप देख सकते हैं कितना आया है। सचिन यहाँ पानी कितना आता है वैसे? लेकिन जब पिछले साल बारिश हुई थी 3 दिन बहुत हाँ, ये पूरा यहाँ बस। हाँ, तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ है आगे से रास्ता, बट इसमें भी पानी भरा है। सो मतलब 2 दिन की बारिश ने रुला के रख दिया है। सेंचुरी से जो पानी आता है गंदा काला
फुल उससे भी ज्यादा होगा। हाँ इससे भी ज़्यादा। तो हम सीधे वहाँ चलते हैं, आप लोग तब तक का शॉट देखिए रास्ते में। तो यहाँ वैसे सचिन यहाँ मगरमच्छ होगा क्या भाई? पागल है क्या? नहीं है, मछलियाँ हैं। पकड़ेगा कभी? पकड़ेगा कभी? चीज कैसे होती है? इस पानी में तैरती है क्या? कुछ भी A few moments later. तो गाइज अभी हम लोग पहुंच चुके हैं हल्दूदार। तो अभी यहाँ से हम जाएंगे बाहर घर, फिर बाहर घर से जाएंगे कल्याण से जाएंगे फिर नगला को। तो आप लोग पानी देख सकते हैं कितना ज़्यादा भरा है यहाँ। इनका खेत भी पूरा डूब चुका है, यहाँ घर में पानी जा रहा है इसका। और हम लोग अभी ये लगे हैं, ये दोनों तो शॉर्ट्स पहन के आए हैं, मैं लोअर पहन के आया हूँ। तो मेरे को मैंने पैर तो गजब बेइज्जती है। A few moments later. तुम हो गए चूतिए सालो। तो कुल मिला के ये हमारे गांव वालों ने ऊपर से इंजन चलाया है तब तो इतना पानी आया है। अरे वहाँ पे ये हुआ ना, ये आर्टिजन डाल देते थे तो वो पता नहीं क्या हो गया, पैर फट गया। पैर फट गया। A few moments later. तो आप लोग देख सकते हैं इतना ज़्यादा पानी भरा है यहाँ रोड में। ये रोड वाला है सचिन, ये नॉर्मल वो मेरे को पकड़ में बह रहा हूँ आको, क्योंकि मजाक नहीं कर रहा हूँ। हाँ तो भाई फोर्स कोई तगड़ा है, फोर्स बहुत तगड़ा है। देख मैं जब बह जाऊँगा बेटे छाता के साथ। तो आप लोग देख सकते हैं कितना पानी है यहाँ भी नॉर्मल सी रोड में। ये खेतों का पानी है वो ऊपर से, खेतों का पानी आ रहा है ऊपर से, जहाँ से जो आएगा ऊपर से खेतों का पानी आ रहा है। अभी जो सेंचुरी का काला नाला गंदा नाला है वो आगे है, आगे दिखाएंगे हम आपको। और ये है रोड, ये भी। तो गाइस जिस घड़ी का था हमको इंतजार वो घड़ी आ गई। ये पानी नहीं भरा हुआ था, बहुत जाएगा हमारा। ज़्यादा नहीं है यहाँ, कल के कितने थे? ओहो कल से भी कम है। हाँ। कल तो इससे ज़्यादा पानी था इस रोड में, बट आज बहुत कम पानी है। बट यहाँ बहुत ज़्यादा पानी है साइड में, जिस चीज़ का इंतजार था। वहाँ से पूरा पानी था यार। हाँ बहुत ज़्यादा पानी था, अभी तो बहुत कम है। तो देखते हैं कितना पानी है, पैर के हिसाब से बताएंगे। हमने जितना सोचा था उतना नहीं है। उतना नहीं है, हमने सोचा था कि होगा हमारे पैर तक ऊपर घुटनों तक। यार ये घर को आ रहा है, पहले घर को जाता था। गौर कर लियोगा भाई साहब, गौर कर लियो। काफी युग आ गया है, काफी युग आ गया है। ये सब क्या देखना पड़ रहा है। रोशन भाई जाने लगे यहाँ से घर को। बाय। रोशन भाई मिलते हैं शाम को। चलो बाय। पूरा तो ओके कर। चलो भैया बाय। वाह क्या एक्टिंग कर रहे हैं। सो गाइस ये ब्लॉग खत्म यहीं पे खत्म। आप लोग बताइए कि आपको ब्लॉग कैसा लगा। सचिन भाई कुछ बोलोगे? चल छोड़, खत्म कर। तो आपसे मिलते हैं ऐसे ही कोई नए से ब्लॉग में और फुल एनर्जी के साथ, विथ मस्ती के साथ। तब तक के लिए चैनल पे बने, वीडियो को लाइक करते, शेयर करते और कमेंट भी करते हैं। A few moments later. सो गाइस हाँ हम एक चीज़ भूल गए, अभी हमने इंस्टाग्राम में 1-2 दिन बाद एक स्टोरी लगाएंगे कि आज के क्वेश्चन करके। तो एक Q&A वीडियो होगी, तो अपने को कमेंट मतलब अपने क्वेश्चन जरूर कुछ इंस्टाग्राम में हमसे, और हो सके तो वीडियो के में भी कमेंट कर लें कि आपको वीडियो कैसे लगी, और अपने क्वेश्चन वीडियो में पूछ सकते हैं। हम सबका रिप्लाई एक वीडियो में करेंगे।
बाय, टेक केयर और मिलते हैं आपसे न्यू ब्लॉग। बाय।